तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज हम जा रहे हैं अपने फार्म पे। तो अब हम फार्म पे पहुंच गए। तो ये रहे हमारे बैल और ये गाय के बच्चे। अब हम फार्म के अंदर जा रहे हैं। तो ये है हमारी भैंसें, धूप में बैठी हुई हैं और हम अब आगे जा रहे हैं। तो ये हमारी भैंस, ये उसके बच्चे। तो अब हम फार्म के अंदर जा रहे हैं। तो फार्म के अंदर पहुंच गए। तो हम फार्म के अंदर पहुंच गए हैं। तो हमारे फार्म के अंदर पहुंचते ही हमें दिखाई दिया ये हमारी भैंस का बच्चा। तो ये हमारी भैंस का बच्चा है और ये हमारी गाय है। इस गाय के बच्चा हुआ है अभी। तो ये बच्चा देख के अब हम जा रहे हैं अपने बुल के पास। तो अब हम बुल के पास जा रहे हैं। तो हमारा बुल थोड़ी दूर है। तो अब हम पहुंच गए बुल के पास। ये हमारा बुल है। तो अब हम जा रहे हैं घर और ये हमारी भैंस है मुर्रा भैंस। तो अब हम जा रहे हैं घर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।